अरे भाई ये स्क्रीन टच अपने काम ना है। आप तो नोकिया चला लेंगे खटके वाला। अरे इंग्लिश मीडियम का ब्याह करा के मेरे में वाह बनती। कहे पानी लेइए काजी फ्रीज वाला या मटके वाला। मारे हिवड़े में सपेस कोना मैडम जी को जाके छलिया और टोलियो। मारे हिवड़े में सपेस कोना मैडम जी को जाके छलिया और टोलियो।